राधे राधे दोस्तों, देख सकते हो आप आंटी को वेंटिलेटर लगा है। और वेंटिलेटर जब पेशेंट को लगता है उसकी बॉडी को जितनी रिक्वायरमेंट होती है ऑक्सीजन की उसके अकॉर्डिंग सेट की जाती है मशीन और पेशेंट को उतनी ही ऑक्सीजन प्रोवाइड की जाती है। और आप देख सकते हो ये मशीन के अकॉर्डिंग डॉक्टर अंकल ने पूरा सेट किया है। और जब वेंटिलेटर पर कोई पेशेंट होते हैं तो मॉनिटर में उसके वाइटल भी देखते हैं, क्योंकि उसके वाइटल ऊपर नीचे ना हो इसलिए मॉनिटर में उसके वाइटल आपको दिख रहे हैं। और आंटी ये देखिए आप कितनी